Now we will going to see some of the claims by the spammer side. So claim number, okay, claim number one, काफी सारे स्पैमर से आते हैं कि रजत डोंट हैव द प्रॉपर नॉलेज ऑफ VLSI, राइट, ठीक है, मान लेते हैं. तो मेरे पास ऐसा बोलते हैं कि रजत के पास कंप्लीट नॉलेज नहीं है. कुछ स्पैमर्स ऐसा बोलते हैं, टेलीग्राम ग्रुप से बोल दिया, कभी कुछ बोल दिया, कभी कुछ बोल दिया, वो सब चलता रहता है विदाउट एनी रियल नेम, फेक नेम से बोलते हैं सब, है ना, विदाउट एनी प्रूफ, विदाउट एनीथिंग, राइट. सो ऐसा बोलते हैं कि ही डोंट हैव द नॉलेज, राइट. चलो मैंने मान लिया, ठीक है, नॉलेज नहीं है. मैंने 3 साल काम कर लिया कंपनीज में, ऑलमोस्ट ऑल द टॉप कंपनीज, है ना, फिर भी नॉलेज नहीं है. चलो मैंने सोच लिया कि एग्जिस्ट भी कर लिया 3 साल, बहुत छोटा ड्यूरेशन होता है, लिमिटेड नॉलेज से मैंने काम चला लिया, ठीक है. तो और एक हाथ पे बोलते हैं कि इसके नॉलेज नहीं है, सेकंड बोलते हैं जब ये अपना कोर्स पिच करता है या कोर्स के बारे में बताता है, ही आस्क्स द डिफिकल्ट क्वेश्चन टू द स्टूडेंट सो दैट इसके कोर्सेज बच्चे परचेज कर लें, ये क्लेम होता है. अगर मेरे को नॉलेज ही नहीं है, then how I can ask the question, how I can ask the question, right, how I can ask the difficult question from the student, right, if you don't have the knowledge. So ek example ke through batate hain. PW ke founder hain Alak sir, Alak Pandey sir, aapne dekha bhi hoga. So unhone recently UPSC wala launch kiya hai, UPSC wala. To main unki videos bhi kaafi sari dekh raha tha, kaafi acha hai, है ना. तो अब ऐसा तो है नहीं कि अलग सर को सब कुछ यूपीएससी के बारे में पता होगा, सारे सब्जेक्ट पता होंगे डिटेल में, ऑब्वियसली पॉसिबल नहीं है, है ना. लेकिन जो इनके फैकल्टीज हैं वो तो अच्छा पढ़ा रहे हैं, बच्चे को इनसे लेना देना है या फिर अलग सर की नॉलेज से लेना देना है, है ना. सिमिलरली VLSI फॉर ऑल में करंटली वी हैव द 40 मेंबर्स, राइट, वी हैव द 40 वर्किंग फैकल्टीज, 40 plus working faculties who are teaching that different, these are from top companies, right, these working faculties are from top companies who have the experience of minimum 3 years of experience. हमारे पास criteria क्या होता है, किसी को अगर हमारे team से जुड़ना होता है, then he will give a mock interview, like mock demo class for us. अगर हमको उसका way of teaching समझ में आता है, अच्छा लगता है, positive feedback student से मिलता है, है ना, even she or he have the lesser experience, like say 3 years of experience hai, lekin uska padhane ka tarika bahut acha hai, so he will be in our team, right, or she will be in our team, like. But agar kisi ke paas 12 years of experience hai but unka feedback student se acha nahi hai, ya fir humko unka padhane ka tarika acha, presentation ka acha nahi laga, then obviously we will not going to take him, fine. So ye pura process hota hai. We are actually paying for the faculties, right? 40 plus faculties, and we have the limited funds for this thing, right? So ऐसा तो नहीं होगा कि आप मेरे को गाली दे लो, मेरे को नॉलेज नहीं है, लेकिन ऐसा तो नहीं हो सकता कि हमारे 40 faculties को नॉलेज नहीं होगी एंड वी आर आई एम पेइंग फॉर दैम, फाइन, ऐसा तो नहीं हो सकता. सिमिलरली अब मेरी नॉलेज को या किसी भी नॉलेज को, मेरी नॉलेज VLSI फॉर ऑल एक कंपनी है ना कि रजत, राइट, ये काफी डिफरेंट थिंग है. आई एम द फाउंडर, दैट इज राइट, बट इसकी नॉलेज जो है जो स्टूडेंट को प्रोवाइड करते हैं ना, पे अभी हमारे पास 50 प्लस कैंडिडेट्स हैं हु आर इन अवर टीम, राइट. हाउ यू कैन मैनिपुलेट द नॉलेज ऑफ वन पर्सन ऑन द बेसिस ऑफ बोथ द थिंग्स, राइट, इट इज नॉट इक्विवेलेंट, राइट. एंड ऑब्वियसली आई वर्क फॉर द 3 इयर्स, राइट. So, but I never said any course that I never said anything about any company on our YouTube channel, that because and other person the subscriber not on the basis of this thing but on the knowledge, on the basis of intel, right. It's him choice, like it's up to him, right. We will not say anything about this. But obviously that is something like unethical, right?
If I discuss about the, let's say, AMD's, Xilinx, Intel on our YouTube platform, obviously, right, it is something like confidential. I will never going to say these things, right? So it is obviously something confidential. I will never say anything about any company, right? Whether it is XYZ company, right? So second claim aata hai bachcho se, lifetime validity hoti hai. Lifetime validity for the courses. Lifetime validity courses ki nahi hai. Baaki coaching centers mein kya hota hai? 6 month ka course hota hai. वेलोग पढ़ाया, सॉरी डिजिटल पढ़ाया, डिजिटल के बाद वेलोग पढ़ाया, वेलोग के बाद सिस्टम वेलोग पढ़ाया, दो प्रोजेक्ट, दो से तीन प्रोजेक्ट्स रहे, एंड यूबीएम कराया, उसके बाद प्लेसमेंट हो जाता है 6 month में, तो ठीक है, अदरवाइज वो प्लेसमेंट असिस्टेंट आएगा, उनका भी थोड़ा दिन चलता है, लेकिन एक बार एक कंपनी में लग गया, देन इट इज कंप्लीटली कट ऑफ, यू कांट क्लेम फॉर द सेकेंड जॉब, राइट? हमारे पास मल्टीपल ऑफर अलाउड है, उस पर भी बात आते हैं. लाइफ टाइम वैलिडिटी कोर्सेज की नहीं है. अगर किसी कोचिंग सेंटर में 6 month की है तो हमारे पास 1 year की है, 1 year की है ना. 6 month इज आई गेस टोटल इनफ. अगर कोई एमटेक का फर्स्ट ईयर का बच्चा है ऑब्वियसली उसके लिए 1 year इज फाइन आई गेस, है ना. लेकिन अगर ड्रॉपर है उसके लिए आई गेस 6 month इवन 5 months इज मोर देन इनफ, राइट? एंड ऑल्सो सपोज समवन हैव द प्लेसमेंट आफ्टर 2 months, राइट? अगर उसकी प्लेसमेंट 2 महीने बाद है तो वी हैव अ सेपरेट थिंग, राइट? उसके लिए हम हाइब्रिड में जाते हैं, वन सब्जेक्ट लाइव, वन सब्जेक्ट रिकॉर्डिंग, बिकॉज उसका सिलेबस हमको जल्दी कंप्लीट कराना है, उसका जॉब दिलवाना है ना. ऐसा नहीं होगा कंपनी वेट करेगी भैया इसका सिलेबस कंप्लीट होने दो इसके बाद इंटरव्यू लेंगे, ऐसा कभी नहीं होगा. तो वी आर मच मोर कंसर्न देन अदर कोचिंग सेंटर ऑब्वियसली, राइट? दे हैव वेरी रिस्ट्रिक्ट रूल. अगर आप टाइम से पेमेंट नहीं करते हो, इनका फीस से पेमेंट नहीं करते हो, दे विल गोइंग टू रिमूव फ्रॉम द ग्रुप्स एंड दे विल नॉट इवन अलाउड यू फॉर एनी क्लास, राइट? But we never do such thing. But let's say we will discuss about this thing also. So, अभी हमने 6 month, हाँ, lifetime validity किस चीज की है? Mock interviews. Mock interviews. Mock interviews, guidance, job assistance. जॉब असिस्टेंस की लाइफ टाइम वैलिडिटी है. इन तीनों चीज की लाइफ टाइम वैलिडिटी है. सपोज समवन इज गेटिंग अ जॉब इन सर्विस बेस्ड कंपनी राइट नाउ एंड आफ्टर 2 years ही वांट टू स्विच हिज जॉब टू द प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी, फ्री ऑफ कॉस्ट वी विल कंडक्ट अ मॉक इंटरव्यू, वी विल प्रोवाइड अ फ्री गाइडेंस, इफ यू नीड अ कोर्स फॉर डेट वी विल टेक सम चार्जेस विच विल बी आई गेस लेसर देन द अदर स्टूडेंट एंड वी विल गोइंग टू पे सम लाइक वी विल going to like either we will going to charge something or we will ask him to like some do something for us, right? He can do a marketing for us, he can be a host, something like that, right? Also job assistance or the lifetime validity mock multiple offer allowed. Kisi coaching center mein multiple offer allowed nahi hai, we have the multiple job offer allowed, right? Suppose karte hain hamare kisi bacche ka service based company mein jata, product based company mein jata, तो ऑब्वियसली वी विल गोइंग टू प्रेफर द प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी. बट ऐसा बाकी कोचिंग सेंटर्स में नहीं होता कभी भी, है ना. एंड लाइफ टाइम वैलिडिटी है उस चीज की भी, ठीक है. सो लाइफ टाइम वैलिडिटी फॉर द जॉब असिस्टेंस, मॉक इंटरव्यू एंड द गाइडेंस, राइट? नोट फॉर द कंप्लीट कोर्सेज, कंप्लीट कोर्स हैव द मैक्सिमम 1 year वैलिडिटी. हाँ, सपोज देर आर सम एक्सेप्शंस, राइट? किसी की फैमिली में कुछ डेथ हो गई है, किसी को एक्सीडेंट हो गया, कुछ हो गया, वी विल गोइंग टू बी एक्सटेंड मोर देन 1 year आल्सो फ्री ऑफ द कॉस्ट. उसमें हम एक्स्ट्रा चार्ज नहीं ले रहे हैं, है ना. लेकिन आई गेस 6 month इज इनफ, आई गेस 9 month इज आल्सो इनफ, राइट? मैक्सिमम जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है उनके लिए मैक्सिमम 1 year मान सकते हैं, है ना. ऐसा नहीं है 1 year बाद हेल्प नहीं कर रहे, 1 year बाद भी अगर उनको कुछ हेल्प चाहिए, लाइक कोर्स एक्सटेंड करना है, वी विल गोइंग टू charge like 2000 rupees per month and we will extend the course also, which is my minimum, right? Because हमारे पास भी तो limited funds है ना, हमको भी तो डर रहता है कि भाई हमारे course misuse ना कर ले. अगर एक ही course ले लिया किसी बच्चे ने और lifetime validity हमने दे दी, obviously उसका misuse होगा, 4 लोग देखेंगे ये course को, obviously वो possible ही नहीं है ना.
नेक्स्ट क्लेम आता है, ये क्लेम बोलते हैं थर्ड नंबर क्लेम, हमारे पास एनआईटीज आईआईटीज के काफी ज्यादा बच्चे हैं, ये बच्चे बोलते हैं इट इज ट्रू डेट वी हैव 20-30% स्टूडेंट्स फ्रॉम डिफरेंट टॉप एनआईटीज एंड आईआईटीज, राइट, एनआईटीज से भी हैं, इवन आईएससी से बेंगलोर वी हैव 3 स्टूडेंट्स दिस ईयर, राइट, 3 स्टूडेंट दिस ईयर, AIR 6, 81 and 128, राइट, सो दिस ईयर वी हैव 3 स्टूडेंट्स फ्रॉम आईएससी एंड बेंगलुरु ऑल्सो एंड फ्रॉम आईआईटी दिल्ली ऑल्सो, आईआईटी बॉम्बई ऑल्सो, वी हैव डिफरेंट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, कुछ से ज्यादा है किसी से कम है, लेकिन हाँ वी हैव अ गुड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स फ्रॉम डिफरेंट एनआईटीज, राइट। अब बच्चे बोलते हैं कि कैंपस कैंपस से जब लग जाती है तो आप क्रेडिट लेते हो, तो उसके बात करते हैं, अगर कोई एनआईटी का बच्चा हमारे पास आ रहा है तो ऐसा तो है नहीं कि भाई उस चीज को इसकी के पास नॉलेज नहीं है, IITs का दे हैव द कैलिबर, दे हैव क्रैक्ड द गेट एग्जाम IIT JEE, राइट, वो भी 25,000 रुपीस या 20,000 रुपीस इन्वेस्ट कर रहा है, कहीं ना कहीं से पूछ के आया होगा, रिव्यूज लेके आया होगा, है ना। सो लेट्स से 10 स्टूडेंट्स आर सिटिंग फॉर द प्लेसमेंट फ्रॉम NIT, राइट, 2 स्टूडेंट हैव परचेज द VLSI, लेट्स से 4 स्टूडेंट हैव परचेज द VLSI कोर्स एंड 6 स्टूडेंट are not purchased the PLSI course, right? So, and suppose 2 students get selected there and 2 students get selected there. So, ऐसा तो है नहीं है कि हमारे contribution नहीं है on campus placement में, है ना? फिर भी हम दिखाते हैं कि हमारे पास ऐसा like myth है कि लोगों में कि IIT का बच्चा है तो on campus होगा, अगर बेकार college का ठहरता है engineering college का बच्चा है तो off campus होगा, ऐसा नहीं, हम हमारे पास काफी सारे examples है, I will going to show that also. So, और also ये वाली चीज मैं सिलेबस दिखाता हूँ VLSI ओवरऑल का, लेट्स सी द सिलेबस, राइट, ये दिस इज द फ्रंट एंड कोर्स, राइट, वेरीलॉग डिजिटल, वेरीलॉग इंटरव्यू क्वेश्चन, मिनी प्रोजेक्ट्स, ठीक है, प्रोटोकॉल्स, सपोज 1 स्टूडेंट हु इज नॉट एनरोल्ड इन VLSI ओवरऑल हैव डन 1 प्रोटोकॉल्स, other person have done the 3 protocols who was enrolled in our course, obviously who will going to take the advantage, right, VLSI for all ka bachcha lega advantage. Second is thing is ye kuch advanced topics hain, meta stability, synchronizer, cdc techniques, linting, power optimization, clock gating, power gating, all this concept, these are part of RTL designing only, right, but no coaching center is covering all these topics, no coaching center is covering all these topics, khali verilog karate hain, digital karate hain, uske baad system verilog ba jata hai, ye topics front end RTL designing ke part hain somehow, right, and obviously if some student have not done these topics and other person is doing these topics, obviously who will going to take the advantage, one who have taken the course, right? उसके बाद स्टैटिक टेमेसिस में करते हैं, स्टैटिक टेमेसिस में बाकी कोचिंग सेंटर्स क्या करते हैं, व्हाट इज सेटअप टाइम, होल्ड टाइम बताया, इक्वेशन बताई, एक जो न्यूमेरिकल करा दे, उनको खत्म हो जाता है, है ना, जबकि हम इस मॉड्यूल को 20 आवर्स देते हैं, इसके अच्छे खासे न्यूमेरिकल कराते हैं, हर कॉन्सेप्ट को फॉल्स पार्ट मल्टीपल पार्ट सब कुछ डिस्कस करते हैं अच्छे खासे न्यूमेरिकल्स के साथ, क्योंकि ये टॉपिक ऑल द बैकएंड का है, बट इट विल बी आज इन एवरी इंटरव्यू, हमारे पास काफी सारे ऐसे बच्चे हैं, लाइक 20 बच्चे, 2-3 बच्चे तो इसी बार में रिसेंटली लास्ट वीक जिन्होंने कोर्स परचेज किया फ्रंट एंड का, लेकिन प्लेसमेंट हो गई उनके बैकएंड में बिकॉज उनका एसटी काफी ज्यादा अच्छा था, है ना, तो ऐसा नहीं हो कि होगा कि भाई कि कोर्स किसी बच्चे ने परचेज किया और उसको नॉलेज नहीं मिली, इवन एप्टीट्यूड एंड पजल कवर कर रहे हैं, कोई कोचिंग सेंटर कवर नहीं कर रहा, इवन सब्जेक्ट लाइक एनालॉग EDC कंप्यूटर आर्किटेक्चर माइक्रोप्रोसेसर बेसिक सी प्रोग्रामिंग ओप्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम कवर कर रहे हैं अपने कोर्स में, कोई कोचिंग सेंटर कवर नहीं कर रहा ये इतना सब कुछ, है ना, एंड इतने कम प्राइस में, राइट, हमको भी पे कर रहे हैं हर चीज के लिए, CV रिज्यूम मेकिंग, प्रीवियस क्वेश्चन, मॉक इंटरव्यूज, सपोज करते हैं कि किसी कॉलेज में लेट्स से कोई कंपनी आने वाली है और किसी कंपनी ऑलरेडी विजिट कर चुके हैं डिफरेंट NITs में, सो हम क्या करते हैं, वी विल गोइंग टू डिस्कस द क्वेश्चन, राइट, रेगुलरली हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, व्हाट वर द क्वेश्चन दे वर आस्किंग फ्रॉम द डिफरेंट थिंग्स, राइट,
after the interview, right? Obviously, one who have enrolled for our course, he will going to take the advantage, right? So, ऐसा नहीं कि NIT के बच्चे तो हमारे कोर्स से पूरा पूरा क्रेडिट कॉलेज का है या फिर उसका खुद का है या फिर obviously it is combined factor, right? Combination है हर चीज का उसमें. स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज कवर कर रहे हैं, लिनक्स कवर कर रहे हैं. सबसे पहले तो कंपनी में जाकर लिनक्स ही सिखाया जाता है, ठीक है. आल्सो अभी बात हुई थी हाँ, इसकी एनआईटीज और आईआईटीज की, तो हम कुछ आपको कुछ रिजल्ट सिखाते हैं जो कि नॉन एनआईटीज है. हाँ, ये वाले मैम हमने वेरियो के लिए लॉन्च करे हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, आप इनकी वीडियोस देख भी सकते हैं. And we will cover the entire verilog by this ma'am only. You can just go through the like whatever the question they are asking, right? Whatever the question they are discussing, right? Because ye recently question discuss kar rahe hain jo ki inse puche jaate hain different mock interview. He's from NIT Hamirpur. It was a on campus placement. Right? Now we will going to discuss. इनको हमने लाइक ही हैव द एक्सपीरियंस ऑफ 25 ईयर ऑफ एक्सपीरियंस, राइट. ही इज फ्रॉम बेल्जियम, राइट. लाइक कितनी मेहनत लगी होगी हमको इनसे कन्वर्सेशन वगैरह करने में, पूरा प्रोसेस करने में. ऐसी नहीं होगी कि हमने उनको कॉल मिलाया कि सर आप आना चाहते हो हमारे यूट्यूब चैनल पे, ऐसा नहीं होगा. ऑब्वियसली हमको काफी लाइक इट इज अ कंप्लीट प्रोसेस एंड इट इज टेकिंग मोर क्वालिटी टाइम, राइट. वी आर गिविंग लॉट ऑफ क्वालिटी टाइम. इवन वेरी लोग की डेमो क्लास हमने डाली थी लास्ट मंथ आई गेस. उसके बाद आते हैं सिस्टम वेलो की क्लास डाली है फ्री ऑफ द कॉस्ट, है ना. या शी वॉज वर्किंग इन आईटी कंपनी फॉर 1 ईयर. And then she switched to the Rambus off-campus placement. She was from local college only. This was a not our enrolled student, but he was our team member for the marketing when he was in India. And he took the different guidance, free guidance and all. And he got the internship in a Synopsys USA, right? Next we will discuss. Yeah. He was a student from NIT Hamirpur. It was on off-campus placement, right? Rama Devi, she was from NIT Hamir, NIT Raipur, and it was campus or off-campus, but she have tried from her side only. And we have completely mentioned, it is a review video. This is not a review video, this is a journal video, right? ये सुरेश वीएसआर सर हैं. तो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द वी वर गेटिंग अ लॉट ऑफ क्वेरीज अबाउट गेट, राइट. कितनी गेट, कितने रैंक पे कितना होना चाहिए, कितने रैंक पे क्या होना चाहिए, कौन सा कॉलेज में प्लेसमेंट है. तो हमने क्या किया, मैंने पर्सनली सुरेश वीएसआर सर, ही इज फाउंडर ऑफ द गेट प्रो एंड ऑल्सो ही हैव द 20+ ईयर ऑफ एक्सपीरियंस इन अन अकेडमी मेडिजी एंड एस अकेडमी, राइट. So we have discussed about the different thing like what will be the cutoff, which college will be best for the student, how these things are going on, what is the different difficulties students are getting faced, and based on that I have given the guidance to the student about the gate also, right. About the gate counseling basically. So this was a back end VLSI free class. He has the career gap of 5 years. 5 years of a career gap. He goes 3 companies off campus. 3 offers he got. He was enrolled for the referral program. You can watch his video. Mona. He was from IT background. He was not liking his work in the IT. Then he took over complete 6-month training. And within 5 or 6 months, he got this company. This is also a good company, Bangalore based company. She is Priyanshi. She is from NIT Bhopal or I guess Suratkar. It was an on-campus placement. You can just go through the. We have asked how the process was. She was. We are asking it was on-campus, off-campus. We are discussing everything in the video. But for that, you don't have to
ऐसा माइंडसेट नहीं होना चाहिए कि भाई एनआईटी के बच्चों को तो ये कॉलेज से लगा होगा, ऑफ अगर लोकल कॉलेज के बच्चों को तो ऑफ कैंपस लगा होगा, ये माइंडसेट कदर ही खराब है ना। आजकल काफी सारे थर्ड टायर कॉलेज भी हैं और मीडियम टायर इंजीनियरिंग कॉलेज भी हैं जहाँ पे इवन प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी काफी सारी जा रही है ना, एंड दे आर टेकिंग अ कैलिबर स्टूडेंट फ्रॉम देयर सिस्टम है लोग फ्री क्लास राइट। इट वॉज अ ऑफ कैंपस प्लेसमेंट फॉर हिम, ही ऑब्वियसली ही हैव पुट इट अ लॉट ऑफ एफर्ट्स फॉर दिस थिंग, बट इट वॉज ही इज अ रियली इंटेलिजेंट गाय एंड ही गॉट टू ऑफर्स स्टॉप्स एज वेल एज अविवा लिंक फाइन। It is also a good company. Aviva Link is, it is a Pune based company. This was a guy. He joined our intern guidance program. So after the joining this intern guidance program for the interview, his salary increased 3 to 4 times CTC. Right? You can watch his interview. It is all completely off campus as well as this company is a product based company. It is a really good company. She is from VIT, Logic for Technologies. We have a tie-up with them. It is a really good company, Logic for Technologies, as well as learning-wise, as well as pay-wise. This is a good startup company, growing company. So it was off-campus. You can watch her. She is from reputed college VIT, but it was off-campus. You can watch her interview. He was from some IIT Indore or Hyderabad. So इनके साथ क्या था, इन्होंने एमटेक के बाद आईएएस का एग्जाम दिया यूपीएससी का, इनका नहीं हो पाया तो इन्होंने हमसे कोर्स लिया आरटीएल एंड डिजाइनिंग का कोर्स, 5 to 6 मंथ अच्छे से प्रिपेयर किया एंड देन ही गॉट सेलेक्टेड इन सिनॉप्सिस। यू कैन वॉच हिज इंटरव्यू, इट वाज ऑफ कैंपस, ही इज फ्रॉम आईआईटी ओनली। He is also very intelligent student, but he was not enrolled for the one any courses, but he took over free guidance and all 3-4 times, but he had cracked the Google Note, he had cracked the Samsung, AMD, Opalinks, and he has cracked the several rounds for the Google. He have not selected for the last round of the Google, I don't remember the results, but he have cracked the, and he is from like average college only, KLE University. It is well Tier B college, not C1. It is a Tier B college, and it is like it is. But without putting any efforts, nothing is possible. You know, without MTech, he have got this thing right. She is from NIT Kurukshetra. So इन्होंने coaching लिया था Bangalore based company startup company से, काफी expensive था. She have paid, I guess, 60,000 to 55,000, whatever it is. So, but she didn't got the right placement from there, right? So, इन्होंने हमारे पास क्लैश कोर्स किया, 3 to 4 months hard work किया, क्यूबिट लैब में सिलेक्शन हुआ, जो कि गुड़गांव बेस्ड कंपनी है, काफी ग्रोइंग कंपनी है और काफी अच्छी कंपनी है। You can watch her video. It was, she is from NIT and it was off campus after the gap. She is from NIT Raipur. She got placed for the ARM AMD, and both are off campus. Right? She was enrolled for our crash course. Right? You can watch her video. She is from NIT and off campus, both the company. He enrolled just, I guess, 20 days before the placement. Like 20 days pehle placement se enroll kiya. System well over UVM achche se kiya. ST Microelectronics mein electronics mein ka selection ho jata hai. Even job lene ke baad, inhone system well over UVM complete kiya. I guess inka bhi full time convert hone wala hai ST Microelectronics mein. He is also really good intelligent, right? But obviously, agar sahi time pe sahi decision le liya, to obviously 100% आपका, और ऑब्वियसली कंसिस्टेंसी चाहिए, ऐसा नहीं कि 2 दिन पढ़ लिया 3 दिन पढ़ लिया, कंसिस्टेंसी इस चीज में चाहिए क्योंकि डिजिटल वेरिलॉग से रिलेटेड है, वेरिलॉग सिस्टम वेरिलॉग से, अगर वेरिलॉग नहीं आता तो सिस्टम वेरिलॉग कैसे आएगा, अगर सिस्टम वेरिलॉग नहीं आता तो यूवीएम कैसे आएगा, है ना। तो ऑब्वियसली पूरा सिलेबस जो है फ्रंट एंड का
एक दूसरे से रिलेटेड है, इवन बैकएंड का रिलेटेड है ना, वी विल डिस्कस इन फर्दर वीडियो अबाउट द बैकएंड, राइट। सो पूरा कोर्स रिलेटेड अगर आप 10 दिन पढ़ते हो और 10 दिन का 20 दिन का गैप ले लेते हो तो ऑब्वियसली उसमें काफी रिस्की पार्ट है, लेकिन हाँ कंसिस्टेंसी से 4-5 महीने पढ़ते हो 100% गारंटी आपने 70-80% सिलेबस का लेवल एस एफ ऑल से आपका 100% जॉब लगेगा ना से इवन आफ्टर द गैप। ही इज फ्रॉम टेक चंडीगढ़, ही क्रिएट टू कंपनीज, कैडेंस थ्रू ऑफ कैंपस एंड इंटेल थ्रू ऑन कैंपस। He got two offers on campus as well as off campus, right? But he have chosen the Intel. So it and we never forced him that choose the or which company to which company. We obviously we have just guided him, and on the basis of that and the basis of her teachers and all, he have taken the decision. He had a gap of like 3 to 4, I guess 2-3 years of the gap, 2 to 3 years ka gap tha inke career mein, and he got placed for the Progzilla as well as one company startup, right? And he is from local college only, even after the gap. He is from NIT Kurukshetra. He prepared for the PSUs and the GATE, but even after the 1.5 year ke preparation ke baad inka nahi ho paya. गेट में जा सकते थे अच्छे कॉलेज में, लेकिन इन्होंने गेट का मन नहीं था क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी एनआईटी कुरुक्षेत्र से बीटेक किया हुआ था, है ना। तो इन्होंने हमारे पास 4 से 5 महीना मेहनत करी, 5-6 महीना, और ये क्यूबिट लैब्स में सेलेक्ट हुए हैं। क्यूबिट लैब बहुत अच्छी कंपनी है, यहाँ पे गुड़गांव बेस्ड कंपनी है, ये भी अच्छा पे करती है। देन वी आर कमिंग टू दिस गाय, ही वॉज वर्किंग फॉर द आईटी कंपनी एंड ही टुक द कोर्स। He worked with his job. He have gone through the all the courses and recordings, modules, live thing. And within 5 months, he got 2 companies, Mirafra, Progzilla. Both are good companies. Both are good companies. Similarly, he's from Manipal, yeah, Manipal, Jaipur, I guess. So he got 3-4 product based company. You tell me how it is possible that he can get the 3-4 job offers on campus. Obviously, some are off campus. So obviously, it is not like this thing ki achhe college ka bachcha hai to campus se hoga, off bekar college ka bachcha hai to off campus se hoga. Ye bilkul hi galat baat hai, bilkul hi galat mindset hai aur myth hai. She was have the like teaching experience after the MTech, I guess 2 to 4 years का experience था इनको। तो इन्होंने हमारे clash course लिया, बाकी coaching already इन्होंने coaching ली हुई थी, उसके बाद हमारे clash course लिया, and she got even after the gap she have got this company, right? It is also a good company. He is from NIT Pondicherry. In the first year itself he have got the 4 internships. You tell me how it is possible to get the 4 internships in the first year on campus. College are not allowing more than 1 or 2, right? So obviously he got some offers through off campus also. So aisa nahi hai ki bhai ki acche bacche ka college hai, NIT ka tag hai to campus hi ho jayega. Obviously har cheez mein effort karna padega aapko. She is from local college, Rajgiri College from Kerala. एमटेक के साथ इनका क्या था कि इनका इंट्रेंस क्रैक नहीं हो पा रहा थे, तो इन्होंने एमटेक में एडमिशन लिया, आई गेस प्राइवेट कॉलेज है जो भी इंजीनियरिंग कॉलेज है, राजगिरी कॉलेज फ्रॉम केरला। शी हैव टेकन द कोर्स आल्सो एंड आफ्टर द 4 to 5 months शी हैव क्रैक्ड दिस मिराफ्टर कंपनी। इट इज आल्सो गुड कंपनी एंड शी इज डूइंग रियली वेल राइट नाउ इन दिस कंपनी, राइट। She took our course also and she got Mentor Graphics. It was off campus placement, right? It was I guess through some drive of Mentor Graphics and Siemens. So bas ye mentality ki bhai acche college ka bachcha hai to wo off campus mein, on campus mein iska bekar college ka, ye aisa nahi hota. Obviously NITs aur IITs ka थोड़ा कंपनीज डिफरेंशिएट तो करती हैं, लेकिन
वो सिर्फ शॉर्ट लिस्टिंग में डिफरेंशिएट करती हैं। वंस यू एंटर इन द इंटरव्यू, इंटरव्यू में आप आंसर दे पा रहे हो तो आपका सिलेक्शन होगा, इंटरव्यू आंसर नहीं दोगे सो सिलेक्शन नहीं होगा। किसी भी IIT से हो, IIC बेंगलोर से हो, मैटर नहीं करेगा उनके लिए। इवन वर्किंग में आपको कंपनी में एग्जिस्ट करना है तो काम करना पड़ेगा, काम नहीं करोगे किसी भी NIT से और IIT से कंपनी फायर करती है। फोर्थ क्लेम है कि क्लेम है कि प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में हम ऐसा बोलते हैं कि हम हमारे कोर्स लोगे तो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी हो जाओगे। हमने ऐसा क्लेम कभी नहीं किया है ना, लेकिन हाँ हमारे ज्यादातर बच्चे प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में, आई गेस 50-60% बच्चे हमारे प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में होते हैं अगर सही टाइम पे कोर्स ले रहे हैं। ऐसा नहीं है वो गैप के बाद आ रहे हैं, गैप के बाद भी काफी सारे बच्चों का प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी होते हैं, लेकिन हाँ गैप के बाद प्रोबेबिलिटी थोड़ी लेस हो जाती है। अगर सही टाइम पे बच्चा ले रहा है कोर्स, ऑब्वियसली काफी ज्यादा चांसेस हैं कि बच्चे कैलिबर पर डिपेंड करते हैं, थोड़ा बहुत कॉलेज पर भी डिपेंड करता है और सेवरल फैक्टर्स पर भी डिपेंड करता है ना। तो दिखाते हैं कि प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में सिलेक्शन कैसे होता है। प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी किसी कोचिंग सेंटर के पास नहीं जाती है, किसी कोचिंग सेंटर के पास प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी लाइक इंटेल, AMD, Xilinx, Qualcomm ये सब नहीं जाते हैं, बिकॉज इनके पास ऑलरेडी 1000-2000 CVs रिज्यूमे डेली आ रहे हैं। क्यों, मतलब इतना काफी ज्यादा एक्सपेंसिव रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है। अगर कैंपस में जाने में इतना सारा इनका एक्सपेंसिव एक्सपेंसिस हो जाता है तो कोचिंग सेंटर्स में नहीं आते हैं। लेकिन हाँ इनके इंटरनल रेफरेंस होते हैं। सपोज करते हैं कोई है, किसी ने हमारे पास एक्सपर्ट टॉक दिया है या कोई प्रीवियस ईयर स्टूडेंट है जिसने हमसे पहले कोर्स लिया हुआ है, अभी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जॉब कर रहा है और उसकी इमीडिएटली कोई ओपनिंग निकला है उसकी कंपनी में, तो हमसे वो कनेक्ट करते हैं, रेफरल देते हैं और हम वो अपने स्टूडेंट्स का जो कि करंट एंड वाले स्टूडेंट है उनको फॉरवर्ड करते हैं। ऐसे काम चलता है रेफरल वाला। प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में ऑलरेडी रेफरल चलता है, 99% कंपनी में रेफरल चलता है, एक दो कंपनी किसी कभी कभी जाती है किसी कोचिंग सेंटर में डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन राइट, लेकिन 99% केसेस में प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी नहीं जाती है। हमारे पास जो भी कंपनी 10-12 लेकर भी दे रही है उनके साथ कोलाबोरेशन है, काफी सारी कंपनीज हैं है ना 10-12 लेख वाली कंपनी से, लेकिन जो हु आर पेइंग मोर देन 20 लाख रुपीज उनसे कोलाबोरेशन किसी कोचिंग सेंटर का नहीं है ऑफिशियली है ना। एज वेल एज हमारे स्टार्टअप से काफी सारे कंपनी से कोलाबोरेशन है, लेकिन मल्टीपल ऑफर अलाउड है एंड वी आर नॉट फोर्सिंग एनी स्टूडेंट टू फोर्स टू ज्वाइन एनी पर्टिकुलर कंपनी। वी आर नॉट टेकिंग एनी कमीशन फ्रॉम एनी स्टार्टअप, फ्रॉम एनी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी, फ्रॉम एनी वन राइट। We are saying that if our student is capable, just take him and that's it, right? वो बच्चे पे डिपेंड करता है उसकी मल्टीपल कौन सी कंपनी ज्वाइन करना है। लाइफ टाइम रिलेटेड जॉब असिस्टेंस की, अगर एक कंपनी में उसको पैकेज अच्छा नहीं लग रहा या बॉन्ड उसको सही नहीं लग रहा तो ऑब्वियसली वी विल हेल्प इन अदर कंपनी इट इज। बट बाकी कोचिंग सेंटर में क्या होता है, एक कोचिंग एक सर्विस बेस्ड कंपनी में होंगे आप टोटली कट ऑफ हो जाता है कोचिंग का वहां से, तो बोलते हैं कि भैया आपने एग्रीमेंट साइन किया है आपको आपका जॉब लग चुका है तो आप जा सकते हैं, ऐसा हमारे पास नहीं होता है। लाइफ टाइम वैलिडिटी है। सपोज करते हैं कि किसी बच्चे का अभी सर्विस बेस्ड कंपनी मिलेगा, 2 साल बाद भी उसको स्विच करना है, फ्री ऑफ द कॉस्ट वी आर टेकिंग हिज मॉक इंटरव्यू, जॉब असिस्टेंस एंड द इंटरव्यू गाइडेंस मटेरियल वी आर गिविंग राइट। अभी दिखाते हैं कि भाई सर्व प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में कैसे काम होता है। तो ये मेरा पर्सनल व्हाट्सएप है, इस सिनॉप्सिस में अभी ओपनिंग्स आई है इंटर्नशिप्स के लिए, वो देखते हैं। ही वॉज अवर प्रीवियस स्टूडेंट सो he had the openings, his team estimate electronics openings थी, तो इन्होंने हमको अपनी आईडी दी, बोला कि किसी ने अगर सिस्टम वेलो कंप्लीट किया हुआ है इमीडिएटली हमारे टीम ज्वाइन कर सकते हैं। तो ऐसे चलता है इस रेफरल प्रोग्राम का है ना। हमारे पास 70,000 व्हाट्सएप पे स्टूडेंट कनेक्टेड है ना, तो ऐसा नहीं है कि भाई ऐसा नहीं है। अभी ट्रू चिप हमारे साथ कोलाबोरेशन में उनका टेस्ट होने वाला है नेक्स्ट वीक, इसी वीक होने वाला है गेस। इसके ऊपर जाते हैं,
देखिए यहाँ पे मॉक इंटरव्यूज हो रहे हैं 10 बजे, रात को 10 बजे हम मॉक इंटरव्यूज ले रहे हैं स्टूडेंट्स का। ओपनिंग के लिए लीफ लोग में अच्छी कंपनी है डीबी के लिए, मॉक इंटरव्यू वेरी लो क्लास, लाइव वेरी लो क्लास। हाँ कैडेंस में ओपनिंग आई जस्ट यस्टरडे, आई गेस 2 डेज पहले कैडेंस में ओपनिंग है, हमने शेयर किया बिल्कुल डिटेल में, है ना। जस्ट बिकॉज ऐसे रेफरल प्रोग्राम काम करते हैं, रेफरल ऐसे काम करता है प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी के लिए, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में एक ही तरीका रेफरल है। हमारे पास अच्छे खासे स्टूडेंट्स हैं अभी, ऐसे 60 इतने सारे इनका तो रिप्लाई करने अभी, है ना, और काफी सारे आप देख सकते हो कि भाई हमारे पास कितने सारे ग्रुप्स हैं। आई गेस 50-60-70 ग्रुप्स हैं हमारे पास अभी व्हाट्सएप पे ही, है ना। और काफी डिफिकल्ट होता है इन सबको फ्री मेटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं, फ्री क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं, जॉब हाँ काफी सारी हम जॉब भी अपने लिंक्डइन पेज पे या टेलीग्राम ग्रुप्स पे डालते हैं और सबको शेयर करते हैं सभी के साथ, है ना। ऐसा नहीं कि आप पेड स्टूडेंट हैं तो अभी हम हेल्प करते हैं, अनपेड वालों की ऑब्वियसली लिमिटेड हेल्प करते हैं, लेकिन ऑब्वियसली पेड वालों की ऑब्वियसली पूरी हेल्प की जाती है हमारे पास, है ना। इससे पहले दिखाते हैं कि अभी 2-3 दिन पहले, चलिए तो एक कंपनी का और दिखाते हैं। इनको रेफरल चाहिए था तो इनको पास 2 दिन के बाद भी मेल नहीं आया, तो वी हैव इमीडिएटली गिवन द कॉन्टेक्ट नंबर ऑफ द कंसर्न्ड पर्सन, राइट। तो कि आप कंसर्न कर सकते हैं कि पूछ सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, है ना, कैडेंस के लिए, सिनॉप्सिस के लिए, जो भी कंपनी है, सर्टिफिकेट भी दे रहे हैं देख सकते हैं। इनकी टीम्स में ओपनिंग आई थी, इन्होंने शेयर किया, हमने इमीडिएटली शेयर किया ग्रुप्स में, है ना। इनके पास इनका आई गेस 1 ईयर से आई गेस वर्किंग है किसी कंपनी में, इनके पास रिसेंटली कॉल्स नहीं आ रही है, रिसेंटली जो भी बात है। तो हमने इनका रिव्यू वगैरह पूरा सीवी वगैरह बिल्ट अप करवाया, उसके बाद हमने पर्सनली इनको फोन नंबर दिया एचआरएस के, जहां भी किसी भी कंपनी में ओपनिंग है 50+ कंपनी का हमने एचआरएस के कॉन्टेक्ट नंबर दिया और मॉक इंटरव्यू ये रेगुलरली दे रहा है। यही नहीं भाई, हम ये कर रहे हैं कि भाई हम परफेक्टली बॉडी दे रहे हैं सामने वाले को कि भाई आपको मेल करना है तो किस टाइप से मेल करना है, हम एक एक चीज बता रहे हैं, इंटरव्यू गाइडेंस मटेरियल दे रहे हैं, इंटरव्यू गाइडेंस के लिए ईमेल आईडीज दे रहे हैं इतनी सारी, है ना, इतनी सारी ईमेल आईडीज दे रहे हैं जहां भी ओपनिंग के लिए, प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में, सर्विस बेस्ड कंपनी है, रिज्यूम का फॉर्मेट देखना है, उसके बाद भी रिज्यूम जब बना के देते हैं हम उसको रिव्यू कर रहे हैं, तो हर चीज में तो हेल्प कर रहे हैं। इवन मैं पर्सनली इसमें देखता हूं मैं ये वाला चीज प्लेसमेंट वाला, तो अभी एक बच्चा था अनादि, इसने क्या किया, अभी एनआईटी अलावा ट्रिपल आईटी अलाहाबाद का स्टूडेंट है, इसने बीटेक के बाद यूपीएससी के लिए प्रिपेयर किया, 1.5 ईयर प्रिपेयर किया, यूपीएससी में नहीं हो पाया, एमटेक में जाना नहीं था इसको, इसने 4-5 महीने हमारे पास मेहनत करी, अभी इसका कौन सी कंपनी हुआ है, लॉजिक फॉर टेक्नोलॉजीज, लॉजिक फॉर टेक्नोलॉजी फॉर द डीवी प्रोफाइल के वेरिफिकेशन प्रोफाइल के लिए, काफी अच्छी कंपनी है, 1-2 साल में बहुत ग्रो कर लेगा। तो ऐसा नहीं कि भाई एनआईटी का बच्चा है, ट्रिपल आईटी का बच्चा है, ऐसा भी हो सकता है कि भाई कोई आईआईटी का बच्चा हो, कोई गवर्नमेंट के लिए प्रिपेयर कर रहा हो, गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहा हो,
और सही टाइम पे सही डिसीजन प्लेसमेंट के लिए प्रिपेयर नहीं किया कर पाए हो और अनप्लेस रहता है। हमारे पास काफी सारे केस आते हैं ऐसे, तो कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आप सही टाइम पे सही डिसीजन लो, है ना। और एचआर के साथ भी इतना सारा कोलैबोरेशन आपने देखा ही होता कि अभी तो रिक्रूटमेंट भी चल रहा है गाइस दो तीन कंपनीज का। हाँ तो यार आप सब चीज देख सकते हैं कि भाई कैसे कैसे हेल्प करते हैं हम। तो मैंने प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी का प्लेसमेंट का मैनेजमेंट बताया कि हर टाइप की कंपनी है हमारे पास, लेकिन मल्टीपल ऑफर अलाउड है ना। हम खुद मोटिवेट करते हैं स्टूडेंट को कि प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में होना चाहिए बच्चे का, ना कि हम कमीशन लेते हैं किसी भी कोच किसी भी कंपनी से, हम किसी स्टार्टअप से हम कमीशन नहीं लेते। फ्रेशर के लिए अप टू 3 ईयर का एक्सपीरियंस हम कोई कमीशन नहीं लेते हैं किसी स्टार्टअप से, ना ही किसी कंपनी से, ना ही सर्विस बेस्ड कंपनी, ना ही प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी से। प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी से तो हम एक्सपीरियंस, अगर किसी का 5 साल का एक्सपीरियंस भी है और हम उसको रेफर करते हैं, वी आर नॉट चार्जिंग एनीथिंग। स्टार्टअप वगैरह में हम थोड़ा लाइक 5,000 या 10,000 चार्ज करते हैं, अगर 5 या 10 plus years ऑफ एक्सपीरियंस हम कोई कैंडिडेट रेफर करते हैं। तो हर चीज को हम ट्रांसपेरेंट करते हैं और ऑब्वियसली हर चीज आपके सामने ही है। तो अगला क्लेम करते हैं कि फोल्स रिजल्ट पब्लिश करते हैं, फोल्स रिजल्ट पब्लिश करते हैं, ठीक है कि इतनी सारी वीडियो झूठ है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। कोई किसी का फोटो या वीडियो विदाउट एनी परमिशन पब्लिश कर सकता है जब तक कोर्स नहीं लिया हो। हम तो उसमें पूछ रहे हैं कि आपने कोर्स लिया है वीडियो में, या हम उसमें अगर कोर्स लिया है तो फोटो में लिखना है कि इस कोर्स में एनरोल हुआ है, है ना। हाँ कि मान सकते हैं कि व्हाट्सएप पे कोई व्हाट्सएप का हमने स्क्रीनशॉट लिया वो फेक हो सकता है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। अगर कोई बच्चा हमारी फ्री क्लासेस फ्री मास्टर क्लासेस ज्वाइन कर रहा है लाइव में, फ्री मास्टर क्लासेस ज्वाइन कर रहा है लाइव में, है ना, उसके लिए रजिस्टर कर रहा है ना, या फिर हमारे फ्री जॉब असिस्टेंस वाले टेलीग्राम ग्रुप में है, या फिर ग्रुप में समाउ ही इज लैकिंग ओवर गाइडेंस राइट, और वो हमको थैंक्स कर रहा है, तो हम उसका स्क्रीनशॉट ले के डालते हैं, ऑल्दो इज नॉट एन एनरोल्ड स्टूडेंट राइट। तो इसमें गलत तो नहीं है ना, क्योंकि अल्टीमेटली वी आर हेल्पिंग ना, फिर वो अलग बात है, फिर ऑफ कोर्स हेल्प कर रहे हैं, है ना। काफी सारे बच्चे आते हैं कि कहीं बैंगलोर से ट्रेनिंग ले ली, हैदराबाद से ट्रेनिंग ले ली, जॉब असिस्टेंस के लिए हमारे पास आ रहे हैं, है ना, तो हम हेल्प कर रहे हैं इंडिपेंडेंटली, किसी भी कोचिंग सेंटर सुने कभी कहीं कहीं से भी कोचिंग लियो, है ना। तो ऐसा तो है नहीं कि वे फेक रिजल्ट्स हैं, हम तो हर चीज आपके सामने ट्रांसपेरेंट कर रहे हैं, हम कोर्स का नाम बता रहे हैं। अब वीडियो देखो हम पूछ रहे हैं ऑन कैंपस है ऑफ कैंपस है, प्लेसमेंट का प्रोसेस क्या है, हर चीज को हम डिस्कस कर रहे हैं। आपने देखा भी होगा ग्रुप पे अभी कितनी सारी जॉब्स हमने दिखाई दी, ये तो जस्ट 2 दिन की जॉब्स है, उससे प्रोडक्ट भी थी एज वेल एज कम स्टार्टअप्स भी थे और आई गेस सर्विस बेस्ड कंपनी भी है। सो अगला क्लेम करते हैं, कुछ बच्चों को रिमूव कर देते हैं बिटवीन में, है ना, कि इन बिटवीन कोर्स। तो क्या होता है कि जो भी हमारी फीस है, लेट्स से 20,000 फीस है, 15,000 भी एक कोर्स का, एक का 25,000 है, एक का 5,000 भी एक कोर्स का, 5,000 या 7,000 जो भी है, तो इसमें हमने इंस्टॉलमेंट है हमारे 10-5-5, इंस्टॉलमेंट का टाइम है वन मंथ के अराउंड। अगर किसी के साथ फैमिली में इश्यू है 40 डेज भी ले सकता है, 2 months भी ले सकता है, है ना। अगर चलो 2 महीने भी ले लिया, अगर जनरली बोल रहे कि जनरली प्रॉब्लम है उसके साथ, वी विल नॉट रिमूव इन एनी केस, हम रिमूव नहीं करते हैं किसी भी ग्रुप से उसको, है ना, अगर वो फीस भी पे नहीं कर रहा है, इंस्टॉलमेंट पे भी पे नहीं कर रहा है। लेकिन अगर लगातार 3 महीने पे नहीं कर रहा है और अच्छे से रिप्लाई भी नहीं कर रहा है, तो उस केस में या फिर अपनी प्रॉब्लम को हमारे साथ शेयर नहीं कर रहा कि भाई फैमिली में ये प्रॉब्लम हो गई या सैलरी नहीं आ रही मेरी, जो भी है
हमारे साथ डिस्कस नहीं कर रहे तो ऑब्वियसली वी विल गोइंग, हम क्या करें भाई, क्योंकि हमको तो सैलरी देनी है टीचर्स को, फैकल्टीज को, एक्सपर्ट्स को सैलरी देनी है ना। ऐसे तो यानी कि हमारे पास काफी सारे फंड्स हों, लिमिटेड फंड्स हैं ऑब्वियसली, हाउ वी विल गोइंग टू पे टू द फैकल्टी राइट। तो उस केस में हमको ऑब्वियसली 3-4 महीने बाद रिमूव करना पड़ेगा। बाकी कोचिंग सेंटर्स में क्या होता है, 30 डेज का टाइम है डेडलाइन, अगले दिन ही रिमूव कर देते हैं विदाउट एनी लाइक नोटिफिकेशन आल्सो। हम ऐसा नहीं करते हैं भाई, हम ऐसा नहीं करते हैं, हम ऑब्वियसली हम भी कुछ चाहते हैं कि बच्चे से, अगर भैंती बच्चे हमारे साथ जॉब लेके जाए और ऑब्वियसली ज्यादा से ज्यादा बच्चे रेफर कर दे, ऐसी तो आई गेस ऐसी तो हमारा चेन चलते हैं ना बेसिकली। तो आपको मैंने ये वाला भी क्लियर किया कि काफी सारे बच्चे थे कि बीच में जॉब छोड़ दिया और हमको ब्लैकमेल कर रहे थे कि अगर आप हमको हमको ग्रुप से निकालोगे तो 0.1% बच्चा होता है कि भाई ऐसा ब्लैकमेल करने लगता है कि आपका तो नया स्टार्टअप है, आप हमको ग्रुप से निकालोगे तो हम ब्लैकमेल करेंगे, नेगेटिव रिव्यूज दे देंगे, है ना। तो ये सब चलता है हर कोचिंग सेंटर के साथ चलता है, ये हमारे साथ नहीं है, हर कोचिंग सेंटर के साथ चलता है। हमारा थोड़ा नया स्टार्टअप है, थोड़ा स्ट्रगलिंग फेज में, तो ऑब्वियसली थोड़ा ज्यादा टैक्स होता है। लेकिन अगर कोई ब्लैकमेल करता है तो हम दोबारा से ऐड नहीं करते हैं। अगर किसी के साथ जेन्युइन केस है, होल्ड करके हम दोबारा ऐड कर देते हैं एंड ही कैन रिज्यूम द कोर्स।